बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपके लिए बनाएंगे ग्रीन चिकन कढ़ाई, जिसको हम सब्ज़ कढ़ाई भी कहेंगे। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की जानब। 1 kg चिकन लेंगे, गार्लिक ऑनियन अदरक का पेस्ट लेंगे, 1 पाव आपने दही लेनी है, लहसुन हरा वाला लेंगे, सब्ज़ धनिया, इसको हम ग्राइंड करेंगे, 4 से 5 अदद हरी मिर्च और ग्रीन लहसुन इसके अंदर ऐड करेंगे, दही को ऐड, ऑनियन अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, ग्रीन मसाला ऐड करते हैं, ग्रीन चिकन कढ़ाई को अच्छा बनाने के लिए, मज़ेदार बनाने के लिए फ्रेश क्रीम इसके अंदर ऐड करेंगे, 1 कप मिक्स करेंगे। मैरिनेशन के लिए तकरीबन आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे और बाद में हम इसको फ्राई करते हैं। हल्की आंच पे इसको पकने देंगे। खुश्क मसाले ऐड करते हैं, जिसमें 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे, 1 टेबलस्पून गरम मसाला पिसा हुआ, 1 टेबलस्पून कुटी हुई धनिया डालेंगे, 1 टेबलस्पून काली मिर्च का पाउडर और 1 टेबलस्पून साल्ट डालेंगे हस्बे ज़रूरत, हस्बे जायका। हमने इसको अच्छी तरह भून लिया और इसका ऑयल देख सकते हैं कि अलग होना शुरू हो गया। तो डिश आउट करते हैं। हमने प्लेट के अंदर डाली है ग्रीन चिकन कढ़ाई और गार्निश करेंगे इसको टमाटर के साथ और थोड़ी सी फ्रेश क्रीम डाल के सर्व करेंगे। मुझे इस रेसिपी के बारे में लाजमी बताइएगा ताकि मैं इस तरह की वीडियो बना सकूं। अल्लाह हाफिज़।